तो ये देखो गाइस, हमारी गाड़ी खुल के पूरा बन रही है। ये लगे हैं मिस्त्री, और यहाँ बारिश बहुत तेज हो रही है। ये देखिए पेंटिंग के लिए यहाँ पर दूसरी गाड़ी बन रही है, और ये हमारी गाड़ी कह रहे हैं 1 महीने बाद बनेगी। 1 महीने का टाइम लग जाएगा। पूरी गाड़ी हमारी ख़त्म हो गई है पूरे इसकी। ये देखिए भाई साहब फ्री फायर खेल रहे हैं। तो आप में से कौन कौन ड्राइवर है भाई, कमेंट करो।